ये दावत पे बुलाते हैं। अच्छा, फिर आदमी से कहते हैं भूखे रहो, फास्ट रखो। रात में वो पगला जाता है, कहता रोटी मिली नहीं, वो भाग जाता पार्टी छोड़ के। बीजेपी वाले साहब। हाँ, वो कहता कोई भी आ जाए, मैं अंधा हो गया, अंधभक्त हूँ, मैं कमल पे बटन दबाऊंगा। अभी बदत है भाई, अभी बदत है। ये हमें भाजपा का अंधभक्त बता रहे हैं, ठीक है। अब बी से भाजपा में भक्त हैं, पर सी से क्या बोले इन्हें? पाकिस्तान इसकी अम्मी भी आई हुई है। क्या बोला तूने? पाकिस्तान में इसकी अम्मी भी आई हुई है, और वहाँ पे सुनिए अफगानिस्तान में इसके अब्बू भी आए हुए हैं।